हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल बीसी जॉब सेंटर। तो फ्रेंड, आज हम सीबीएसई के ऊपर वीडियो बना रहे हैं। बहुत सारे व्यूअर्स का जो है कमेंट आ रहा है कि मुझे पासपोर्ट पता नहीं है फ्रेंड, एग्जाम डेट कब होगा भैया, टाइपिंग टेस्ट करे या नहीं करे, 100 नंबर आ रहा है, 150 नंबर आ रहा है, 120 नंबर आ रहा है, क्या करे नहीं करे, नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, दूसरी बात नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, आंसर की कब तक रहेगा ऑफिशियल वेबसाइट में, आंसर की अभी तक चेक नहीं किया, क्या करे नहीं करे। तो ये सारा सवाल का जवाब मैं इसी वीडियो में देखूंगा फ्रेंड। आप सबसे मतलब ये है कि आप लोग वीडियो को अंत तक नहीं देखें, जिस कारण से आपको फुल्ली नॉलेज नहीं मिलता है वीडियो में। मैं बोलता हूँ आप लोगों को कि प्रत्येक वीडियो को आप अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए हुए, क्योंकि अंत या बीच में कोई ना कोई जगह में आपको जो काम लायक बात होती है जो आप नहीं सुनते, बाद में मुझे बोलते हो कि भैया ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ। तो वीडियो अंत तक देखा कीजिए, जो भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल रहा है बहुत सटीक मिल रहा है। और आशा करते ये बात समझ में आ गया हो तो फ्रेंड। और वीडियो में जो भी नए व्यूअर्स है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिएगा, शेयर करिएगा। तो फ्रेंड चलते हैं एक एक क्वेश्चन के ऊपर जो आपका जो है सीबीएसई रिलेटेड आपको जो है क्यूरी है। तो फ्रेंड सबसे पहला क्वेश्चन आपको मैं बता दे रहा हूँ। आपको पता होगा सीबीएसई का एग्जाम जो है 4 दिन चला है। 4 दिन में 5 से 6 एक दिन में एक शिफ्ट चला है मान के चलिए, तो 9, तो 3 दिन 4 दिन एग्जाम चला है, तो 12 शिफ्ट आपका हो गया मान के चलिए। तो 12 शिफ्ट हुआ है, ऑनलाइन एग्जाम हुआ है, टीसीएस द्वारा करवाया गया है, इसलिए आपका नॉर्मलाइजेशन होगा। अब बात आता है नॉर्मलाइजेशन होने पर कितना नंबर मिलेगी, बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, ये तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में नहीं दिया गया है। तो फ्रेंड ये मैं भी मानता हूँ कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो है इस बात का कोई भी जिक्र नहीं किया फ्रेंड। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में फिर रिपीट कर रहा हूँ, कोई बात जिक्र नहीं किया, लेकिन ये मैं खुद बोल रहा हूँ फ्रेंड कि आपका जो है नॉर्मलाइजेशन होगा। क्योंकि देखा गया प्राय जब भी आपका अगर एक दिन में 3 तो एग्जाम हो जा रहा है, एक ही जो है एग्जाम हो जा रहा है, एक ही मतलब जो है किसी एग्जाम का जो है कोई भी एग्जाम रेलवे एसएससी अगर एक ही दिन में 3 को शिफ्ट करा रहे हैं, यानी उसमें जो होने वाला है ना आपका नॉर्मलाइजेशन 100% होगा। तो इसमें नॉर्मलाइजेशन की बात नहीं कही गई, लेकिन होने वाला चांसेस है, होगा ही। तो अब बात होता है नॉर्मलाइजेशन पे कितना नंबर बढ़ेगी, तो वही मैं बोल रहा हूँ फ्रेंड। कहीं कहीं देखा गया फ्रेंड 10 से 15 नंबर आपको बढ़ गया है, ये मामूली नंबर नहीं है फ्रेंड, ये बहुत कैरी करेगा आपको जो है मेरिट बनने बहुत हेल्प करेगा। मान के चलिए किसी का 100 ही आ रहा है, तो मैं नहीं बोलूँगा कि भैया आप टाइपिंग मत करो, कोई गारंटी नहीं है। सीबीएसई बोला गया है, एक्चुअली सीबीएसई ने जो पहले बोल दिया है कि आपको 100 मतलब 10 गुना बुलाया जाएगा आदमी, यानी 100 को वैकेंसी तो 10 टाइम्स वैकेंसी बुलाया जाएगा, यानी कितना हुआ 1000 आदमी को बुलाया जाएगा। अब 1000 आदमी मान के चलिए आपका भी नाम आ सकता है। तो ये मैंने ये बोलना सरासर गलत होगा कि आप टाइपिंग नहीं करिए। अगर ये मैं इम्पोर्टेंट बात बोल रहा हूँ, लाइन को नोट कीजिएगा। अगर आपका 100 नंबर से क्वेश्चन, अगर आपका जो है 100 नंबर आ रहा है, आपने 50 क्वेश्चन सॉल्व किया, 100 नंबर आपका आ रहा है, तो आप टाइपिंग जो है थोड़ा मोड़ा करिए घर में नॉर्मली। मैं नहीं बोलूँगा कि आप टाइपिंग मत करिए, आपका 100 नंबर ही आए, कोई गारंटी नहीं है, कहीं आपका भी नंबर आ सकता है, किसी का अगर ज़्यादा नंबर। क्योंकि सर्वे में जो मैंने बोला था आपको, वीडियो सारा लिंक मिल जाएगा आपको नीचे में, जितना भी सीबीएसई का मैंने बनाया है सबका लिंक मिल जाएगा, डिटेल में बताया गया। सर्वे के अनुसार बताया जा रहा है फ्रेंड कि 50% ही क्वेश्चन आदमी जो है करके आ रहा है, स्टूडेंट जो है फ्रेंड वो 50 क्वेश्चन ही कर पा रहा है। 100 क्वेश्चन क्वेश्चन था, जिसमें मैक्सिमम जो स्टूडेंट थे वो 50 से 60 क्वेश्चन ही कर पाए। 50 से 60 क्वेश्चन के अंदर ही उनका जो है सोल्व हुआ। 80% स्टूडेंट का बता रहा हूँ। कुछ स्टूडेंट है जो ज़्यादा होनहार विद्वान है, तो वो उसका जो है आपका जो 75-80 क्वेश्चन सोल्व करेगा, 75 से 80 को सोल्व करके आया। और दूसरी बात जो है मान लीजिए उसका 160-70 क्वेश्चन आंसर आ रहा है, मतलब उसका जो है मार्क्स आ रहा है 170 मेरिट में, और मतलब आंसर की में 70 आया, तो उसको 5 नंबर बढ़ने का चांसेस है। क्यों, नॉर्मलाइजेशन होने वाला है। तो ये मैं नहीं बोलूँगा कि आप टाइपिंग मत करें। अब 100 नंबर आ रहा है, रिपीट कर रहा है, 100 नंबर आ रहा है तो आप टाइपिंग स्टार्ट कर दिए, नॉर्मल कीजिएगा। ये नहीं कि दिन रात ढूंढ गए कि आप सेकंड टेस्ट देना ही है, ये नहीं बोलूँगा। नॉर्मल कीजिए, 100 नंबर से बेसी आ रहा है तो ये डाउट क्लियर हो गया मेरे अंदर से। अब दूसरा बात आता है फ्रेंड, टाइपिंग जो स्टार्ट करना है आपको, 100 नंबर आ रहा है तो आप टाइपिंग थोड़ा मोड़ा कीजिए, ठीक है फ्रेंड। अब बात आता है कि पासपोर्ट अभी तक आपने जो है, चलो वो बात करते हैं कि आंसर की कब तक चेक करेंगे। तो मैं पहला वीडियो में बता चुका हूँ, 2-3 वीडियो में बता चुका फ्रेंड कि आपको आंसर की जो है फ्रेंड 7 तारीख के बाद आप देख नहीं पाओगे। ऑफिशियल साइट से जो है 7 तारीख के बाद ये डिलीट हो जाएगा अर्थात आपको जो है कहीं नहीं मिलेगा ऑफिशियल साइट में।
तो आपको आंसर की देखना जरूरी भी है। आपको इससे अंदाजा होगा कि मैं सेकंड टेस्ट का तैयारी करूं या ना करूं, इससे ये पता चलता है। तो आपको आज अभी से 5 घंटा भी टाइम मिल रहा है, 3 घंटा भी टाइम मिल रहा है आपको चेक करने का, तो आप जरूर चेक कीजिए रखिए अभी, ठीक है। और इससे पता होगा कि आप टाइपिंग करें कि नहीं करें, ये भी बात क्लियर हो जाए। आप आंसर की 7 तारीख यानी आज लास्ट डेट है, इसके बाद आपको नहीं मिलने वाला ऑफिशियल साइट में। अब बता रहे हैं कि बहुजन जो है यूजर आईडी कहाँ से डाले, पासपोर्ट कहाँ है पता नहीं मुझे। तो मैं एक ही बात बोलूंगा, यूजर आईडी आपको जीमेल में, जिस जीमेल से आपने जो है सीबीएसई का फॉर्म फिलअप किए थे, जीमेल का अकाउंट दिए थे, उसमें मांगा था जो, उसी अकाउंट को चेक कीजिए। वहां सीबीएसई बोल के आपको जो होगा पासपोर्ट दिया होगा और आईडी दिया होगा। आईडी को कॉपी कर लीजिए, कॉपी करके ऑफिशियल साइड में जाके एडमिट कार्ड का जो है उसको जाके इसमें क्लिक कीजिए। अब पासपोर्ट का बात आता है, पासपोर्ट अभी भी नहीं मिल रहा है, अभी बहुजन भी बोल रहे हैं पासपोर्ट नहीं पता है। तो पासपोर्ट के लिए क्या करना है फ्रेंड, वहाँ पे देखिएगा फॉरवर्ड पासपोर्ट के नीचे में देखेंगे तो फॉरवर्ड पासपोर्ट का जो है लिंक मिलेगा, वो फॉरवर्ड पासपोर्ट पे क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद सिंपली आपको क्या होगा, अगर आप मोबाइल में चेक करें तो उसको डेस्कटॉप साइड कर लीजिएगा, डेस्कटॉप साइड कर लीजिएगा। पोर्ट्रेट मोबाइल जो होता है उसको लैंडस्केप कर लीजिएगा घुमा के। उसके बाद उसमें देखिएगा आपको जो है आईडी देना, आईडी फिलअप कर देगा। आईडी फिलअप करने के बाद आपको कैप्चा कोड आएगा, कैप्चा कोड को क्या कर देना है, फिलअप कर देना है। कैप्चा कोड फिलअप करेंगे तो आपका जो है पूरा एड्रेस आ जाएगा, मतलब आंसर किया आ जाएगा, तो वो चेक कर लीजिएगा। आई थिंक ये भी आपको प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा 100%। अब बात करते हैं फ्रेंड, ये जो बात हो रही है कि अब क्या करें नहीं करें, एग्जाम रिजल्ट कब आएगा, ये चीज हो रही है, एग्जाम रिजल्ट कब आएगा, सबको इसी का टेंशन है। तो मैं एक ही बात बोलूंगा फ्रेंड, अगर सीबीएसई इसी तरह फॉर्मेट में चलता रहे, फॉर्मेट में इसी तरह चलता रहे फ्रेंड, तो आपका सीबीएसई 1 से 2 महीना के अंदर आपको जो है रिजल्ट घोषित कर देगा और आपको सेकेंड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। 10 से 15 दिन आपको टाइम दिया जाएगा, ये भी याद रखिए। 10 से 15 दिन या 1 महीना भी आपको टाइम दिया जा सकता है टाइपिंग टेस्ट के एग्जामिनेशन प्रिपरेशन के लिए, ठीक है फ्रेंड। इसलिए अभी से आप लोग तैयारी स्टार्ट कर रखिए। तो जो अगर इसी तरह सीबीएसई फॉर्मेट भी चलता रहा है तो आपका 1 से 1.5 महीना के अंदर आपको जो है 1.5 से 2 महीना के अंदर आपको रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड। तो टाइपिंग बनाए रखिए। अब बता रहे रिजल्ट नहीं भी आ सकती है, कैसे, क्योंकि एनपीएस का मैंने पिछला वीडियो में बताया, एनपीएस का जो एग्जाम हुआ था फ्रेंड 4 महीना हो गया, 4 से 5 महीना हो गया, अभी तक रिजल्ट का कोई बात नहीं है। 4 दिन बाद जो है आंसर की अपलोड कर दिया एनपीएस ने, बोला कि आपको जो है कुछ ने बोला नहीं, मतलब आंसर की डिलीट कर दिया, आप सबको लगा कि अब जो है 1 महीना में आप रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन अभी 4 महीना हो गया फ्रेंड, 4 महीना हो गया, अभी तक कोई इसका अता पता नहीं कि रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा, एग्जाम कैंसिल हो गया, कोई अता पता नहीं। तो मैं यही बोलूंगा, अगर सीबीएसई यही फॉर्मेट चला तो आपको जो है 1 से 1.5 से 2 महीना के अंदर रिजल्ट आ जाएगा। तो फ्रेंड आज का वीडियो यही रहता है, आशा करता हूँ आपका सारा क्वेश्चन का जवाब जो है मिल गया होगा इसी वीडियो के माध्यम से। तो आज के लिए बस इतना ही। अच्छा लगी हो वीडियो तो लाइक करें, शेयर जरूर करें अपने फ्रेंडों को, ताकि उनका भी प्रॉब्लम सॉल्व होए। और आज के लिए बस इतना ही। वीडियो में नया हो तो सब्सक्राइब करिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।